वैसे इनको क्या कहते हैं, अब किसी को पता है तो मुझे बताना। वैसे राजस्थान में तो इनको चक्कर के लाडू बोलते हैं पता नहीं है मुझे तो, लेकिन कुछ और भी नाम है इनका। लेकिन इसको पानी की मटकी में डाल रही हूँ, सुबह खाऊंगी। इसमें थोड़ी सौंफ भी डालूंगी। ये रही सौंफ, नहीं खुली नहीं रही। ये है सौंफ, अभी इसको भी इसके साथ डालूंगी। इससे क्या होता है पता है किसी को? देखो अब डाल रही हूँ। अरे बाप रे, ज़्यादा गिर गई। ये देखो, थोड़ा पानी लिया, सौंफ लिया। अब मैं थोड़ा और पानी डालूंगी इसमें। अब सुबह तक इसको मैं ढक्कन लगा के छोड़ दूंगी। इतना सारा